आज हम बात करेंगे खांसी का सबसे बेस्ट टैबलेट कौन सा है। चलिए मैं बताता हूं आपको। ए देखो, ए है टोरेक्स टैबलेट। इस टैबलेट के मुख्य रूप से कई फायदे हैं, जैसे कि सूखी खांसी में राहत देता है, जुकाम और नाक बंद होने जैसी समस्या को ठीक करता है, छींक और एलर्जी के लक्षणों को कम करता है, गले की खराश को काफी हद तक ठीक कर देता है। अगर हम इस टैबलेट की कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें होता है डेक्सामेथोर्पन, सूखी खांसी को दबाने में मदद करता है, फेनिराफाइलिन बंद नाक को खोलने में मदद करता है, क्लोरोफेनिरामाइन मेटलेट एलर्जी, छींक, नाक बहना जैसी समस्याओं को दूर करता है। इस टैबलेट की डोज की बात करें तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार भोजन के बाद एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम।